एवरीवन, मैं डॉक्टर सोमनाथ, मेरे चैनल में आपको स्वागत है। आपके लिए एक मेडिसिन लेके आए हैं। मेडिसिन का काम है आपका सीने में बैठा हुआ कफ। हम बहुत पेशेंट को देखे हैं कि खांसते रहते हैं, खुक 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 करके खांसते रहते हैं, खांसी ठीक ही नहीं होता है। अंदर से बहुत दिन पुराने कफ मुंह से जब निकलते हैं, येलो येलो का कफ आते हैं। इसके लिए सबसे बेस्ट मेडिसिन, आपका नॉर्मल खांसी हो, आपको ब्रोंकाइटिस हो गया हो, आपके सीने में कफ जमा हो, आपके फुसफुस में प्रॉब्लम हो, आपके सीने में दर्द हो रहे हैं, सर्दी के लिए बहुत दिन से पुराना सर्दी बैठ गया है, उसके लिए सबसे बेस्ट जो दवा होते हैं मैंने आपके लिए आज लेके आए हैं। यहाँ पे बापी कफ देख सकते हैं आप, आपके सामने है बापी कफ। ये सबसे बेस्ट कफ सिरप है। ये बच्चे से बूढ़े तक सब ले सकते हैं, कोई भी उम्र के। मैं आपको डोजेस बता दूंगा। मैं आपको एक बार खोल के दिखा देता हूँ ये बापी कप दिखते कैसे। इसमें आपको ml मिल जाएंगे। ये ml देख सकते हैं, इधर ml में लिखे हुए 2.5 ml, 5 ml, 10 ml दिया हुआ है इसमें। ये है बापी कप, अब देख लें। ये खांसी का सिरप है। किसी भी तरह का खांसी होते हैं, पुराना सर्दी होते हैं, आपको खांसते खांसते सीने में दर्द होते हैं, इसे यूज करें, आपको रिजल्ट मिलेगा। मेरे चेम्बर में बहुत सारे पेशेंट आते हैं, मैंने अपने पेशेंट को ये दवा देते हैं, उनको प्रॉब्लम जो होते हैं सॉल्व होते हैं, इसलिए मैंने आपको ये वीडियो शेयर किया। आप देख सकते हैं। मैं आपको डोजेस बता देता हूँ। इसका डोज है, अगर बच्चे हैं 10 साल तक तो 1 चम्मच करके आप 2 से 3 बार दें। अगर 18 साल से ऊपर है तो आप इसे 2 चम्मच करके, मतलब 10 ml, मैं ml से बताता हूँ, 10 ml 3 बार दें। अगर बच्चे हैं तो 5 ml 3 बार दें। अगर 5 साल से नीचे बच्चे हैं तो आप उसे 22.5 ml दें 3 बार। अब देख लीजिए, इसका MRP भी मैं एक बार दिखा देता हूँ आपको। 85 रुपीज MRP है, 85 रुपीज। बापी कप है, आप एक बार ठीक से नाम लिख लीजिए, देख लीजिए, बापी कप। अगर आपको मेरे वीडियो अच्छे लगे तो एक लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। कोई भी अगर प्रॉब्लम होती है मेडिसिन के बारे में तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। सब्सक्राइब करना ना भूलें। मेरे नए वीडियो को देखने के लिए आपको सब्सक्राइब करना है, और अगर कोई भी प्रॉब्लम होते हैं तो आप हमें कमेंट करके बता सकते हैं। जय हिंद, जय भारत।